आप सुन रहे हैं डीजे मनोज रीमिक्स रायगंज। रोपोल लगी अदो आमा मोने बानु तमा इन सला रोपोल लगी अदो आमा मोने बानु तमा अरे आम गेसे आमा मोचाते बाम लई दाड़ेन कना मेनखान आमा आचार व्यवहार इन्हें बुझाव चोइन कना अरे इन सला बाम रोपोड़ा ताते चे चिकायना आलम चिंताया और आलम बतरोआ आम दो बंजुर में इन सला रोपोल लगी इन ईश्वर बाबा ठेन निया टुकुन खोजोआ आम जहाँ रेगेम तहन अड़ी सुकरेम तहन मा।